प्राची को प्राचीर पार कर आनंद प्रभा लुटाते, आए रवि कुल गुरु रवि भू को किरण हार पहनाते। बिखराया रवि रवि रश्मि माल ने दशों दिशा में सोना, बिहस रहा था अवधपुरी का पुलकित कोना कोना। मार्ग खचा खच भरा हुआ था, राह न मिल पाती थी, लहराते आनंद सिंधु की थाह न मिल पाती थी। भीड़ सघन इतनी थी, राई यदि बिखराई जाती, ऊपर टंगी पड़ी रह जाती, भू तक पहुंच ना पाती। बजता कहीं मृदंग कहीं डफ और कहीं शहनाई, कहीं नृत्य हो रहा कहीं पर पड़ता गीत सुनाई। चत्वर पर शैलूष कुशल कल कला अनेक दिखाते, प्रेक्षागृह में नट नाटक अभिनय से मोद बढ़ाते। नृप थे परमानंद मग्न, मुख पंकज खिला हुआ था, कम होगा यदि कहे राज त्रिभुवन का मिला हुआ था। सुख देते सुख लेते नृप पहुँचे कैकेयी भवन में, देखे तो रह गए दंग आशंका आई मन में। हर्षोल्लास शून्य मंदिर वह नृप को घूर रहा था, जैसे हो कुछ बिगड़ गया यूं खड़ा बेसूर रहा था। शिर चकराता था भूपति का कुछ ना समझ में आता, क्यों न मुदित रामोत्कर्ष में उनकी मंझली माता। कैकेयी को राम भरत से कहीं अधिक प्यारे हैं, भ्राताओं में प्रीति घनी है, तथ्य प्रकट सारे हैं। अनुपम हर्षोद्गम पर भी यह सदन उदास दिखाए, मानो सूर्योदय बेला में भी सरोज मुरझाए। क्या रहस्य कैसी विडंबना कुछ ना समझ में आता, क्या अदृष्ट में अंकित शंकित हृदय अधिक घबराता। यही सोचते हुए भूप कैकेयी गृह में आए, होश उड़ गए जब रानी को मुख लटकाए पाए। धड़कन बढ़ी और मुख सूखा छाने लगा अंधेरा, सहमे खड़े रह गए भूपति शंकाओं ने घेरा। संभले कुछ फिर साहस पूर्वक क्षण भर रुक कर बोले, दबा हुआ था स्वर पर उसमें मधुमिश्री थे घोले। प्रिय तुम्हारा मन चाहा ही मैंने आज किया है, प्यारे राम तुम्हारे उनको ही युवराज किया है। नगर पूर्ण आनंद सिंधु में पड़ता मग्न दिखाई, प्रिय तुम्हारे चंद्र वदन पर ही क्यों बदली छाई। मैं तो यही सोचता आया तुम्हें साथ ले लूंगा, इस हर्षोत्सव में हिल मिल दिल खोल दान मैं दूंगा। इससे अधिक हर्ष क्या होगा, है सौभाग्य हमारे, अपने राम बने राजा हम बैठे उन्हें निहारे। राम सभी के प्यारे उनको प्यारे सारे भाई, तुम तीनों में सगी बहन सी पड़ती प्रीति दिखाई। यह कौटुंबिक प्रेम सदन को स्वर्ग बनाने वाला, पुण्य पुरातन का प्रतीक उत्कर्ष बढ़ाने वाला। बड़ी प्रतीक्षा बड़े भाग्य से ऐसे दिन हैं आए, चलो राम को अपने हाथों राजमुकुट पहनाए। प्रिय हंसो मुख चंद्र खिल उठे, रुचिर चांदनी छाए, नयन चकोर तृप्त हो उर्मिल हृदय सिंधु सुख पाए। प्रिय पूरा परिवार प्राण सम नहीं भेद जीवन में, फिर भी कहता सहज भाव से जो है मेरे मन में। पुत्रों में प्रिय राम अत्यधिक, बहुओं में वैदेही, बड़ी रानियों में प्रिय तुम अतिशय तथ्य सत्य है ये ही। राम सभी के प्यारे उनको प्यारे सारे भाई,
तुम तीनों में सगी बहन सी पड़ती पीती दिखाई। यह कौटुंबिक प्रेम सदन को स्वर्ग बनाने वाला, पुण्य पुरातन का प्रतीक, उत्कर्ष बढ़ाने वाला। बड़ी प्रतीक्षा बड़े भाग्य से ऐसे दिन है आए, चल राम को अपने हाथों राजमुकुट पहनाए। प्रिय हंसो मुख चंद्र खिल उठे, रुचिर चांदनी छाए। नयन चकोर तृप्त हो, उर्मिल हृदय सिंधु सुख पाए। प्रिय पूरा परिवार प्राण सम नहीं भेद जीवन में, फिर भी कहता सहज भाव से जो है मेरे मन में। पुत्रों में प्रिय राम अत्यधिक, बहुओं में वैदेही, और रानियों में प्रिय तुम अतिशय तथ्य सत्य है ये ही। भल कर रही हो अभिनय पर अब न सहा जाता है, प्रिय मुस्कुरा दो थोड़ा सा अब न रहा जाता है। अभिषेक मुहूर्त सन्निकट अब विलंब मत लाओ, आयोजन को करो अलंकृत हर्षोल्लास बढ़ाओ। निज पर लग आसक्ति घूर क्यों पद विषयक कातरता, निश्चल सरल हृदय प्रियतम की प्रेम पूर्ण आतुरता। रानी को झकझोर नहीं की सोचा अभिनय छोड़ो, यह पाषाणी रोक त्याग नाता पहाड़ से जोड़ो। नहीं रुकूंगी मैं भी नाचूंगी जो मत मयूरी, नहीं सहन कर पाऊंगी अब ये अंतर ये दूरी। अभिनय की के चुलिए छूटे बिना नहीं रह सकती, वर विषयक बातें न एक भी नृप से मैं कह सकती। देख रही हूँ पति मुख कातर प्राण कंठ तक आए, मेरे वचन वज्र से आहत यदि ना कहीं बच पाए। सेंदूर पूछ जाएगा चिरवैधव्य झेलना होगा, जाने क्या क्या सुनना होगा और देखना होगा। मैं भी हूँ मानवी और मुझ में भी सुस्पंदन है, मुझ में भी है कोमलताएं, मुझ में भी कंपन है। क्षमा करें गुरुवर निष्ठुरता और न हो पाएगी, जन्म जन्म तक का कलंक कह के न ढो पाएगी। खुलने ही वाले थे रदपट प्रियतम से प्रिय बोलूं, सहभागिनी हर्ष की बनकर सहचर के संग डोलूं। खिले अधर हर्षोल्लास में गिरा कंठ तक आई, विकसित हुए कपोल कुड़मलित प्रीति दृगों में छाई। इसी बीच गुरुवर की आकृति आगे डोल गई जो, श्रवण पुटों में रानी के वाहवाणी घोल गईयों। कल्याणी ठहरो थोड़ा सा मन में तनिक विचारो, जो है दीन दलित दुखियारे उनकी ओर निहारो। शुद्ध हृदय दौर्बल्य त्याग दो मानो मेरा कहना, भावुक बन भावना भंवर में छोड़ो ऐसा बहना। कितने विवश निराश्रित आहत तुम्हें पुकार रहे हैं, कितने कातर करुण नयन से तुम्हें निहार रहे हैं। पद्मर्दित दानव दल द्वारा वह दक्षिण दुखियारा, क्रंदन रता आर्त अबला के दृग की आंसू धारा। मांग रहे सब भीख राम की मत उनको दुत्कारो, मिटी जा रही आर्य सभ्यता की भी ओर निहारो। बन कठोर कोमलता त्यागो, वांछित
वांछित रूप संभालो, ऋषियों मुनियों की आहुति में आज कृपा का डालो। नाल पंख से डरी न पंकज फिर तो खिल पाएगा, अगर शूल से हाथ डर गए फूल न मिल पाएगा। हे रंग रंगिनी क्रांति विहंगिनी साहस हज संभालो, दो वरवाण निकाल लोक हित लक्ष्य वेध कर डालो। इस प्रकार के स्वर श्रवणों में पढ़ने लगे सुनाई, भावावेशित हुई न रानी आगे कुछ सुन पाई। हिलते अधर रुके रानी के नयन लाल हो आए, त्रिकुटी कुटिल हो गई सहसा बाल बिखर कर छाए। फड़के मधुर अधर नासा पुट तन की तनी शेराए, बोली रानी बहुत हो चुका अब ना भूप बहकाए। समझ न पाई थी घर की यह राजनीति में भारी, भेज भरत को दूर की लक्की होगी यो तैयारी। जैसी घूरिया तू वैसी ही होती गूर क्रियाएं, दाएं हाथों के कृत्यों को बाएं समझ न पाए। चुपके राजनीति का ये ओछा हथकंडा, पत्ता कटे भरत का फहरे रामचंद्र का झंडा। कूटनीति है हुई भरत मातुल गृह गए पठाए, बांस न रहे न बज बांसुई उक्ति सत्य हो जाए। भूल रहे क्यों सिंहासन के भरत प्रथम अधिकारी, मेरे शुभ विवाह के पहले शर्त हुई थी सारी। सुस्मृत मुझको सारी बातें कैसे बहकाएंगे, मेरे सीधेपन का अनुचित लाभ न ले पाएंगे। चाटू बख्श है मधुर बोलना खूब आपको आता, मधु बोली में गलल घोलना खूब आपको आता। मैंने भी दुनिया देखी है बहक नहीं पाऊंगी, मैं भी क्षत्राणी हथकंडों में न और आऊंगी। संभल चुकी हूँ नीति न कोई आगे चल पाएगी, और एक भी दाल न मेरे आगे गल पाएगी। देवासुर संग्राम भूमि की दोनों थाती मेरी, लौटा दे अविलंब भूप अब करे न कुछ भी तेरी। राम तपस्वी बन अब वन में जाकर डेरा डालें, आकर भरत बने भूपति शासन का भार संभाले। सुनते ही मेरी ये बातें मुखड़ा क्यों कुंभलाया, भेदभाव सामने आ गया प्रकट हो गई माया। इतना प्रेम राम ही से क्यों और भरत से दूरी, द्वैध प्रकट हो गया प्रीति है कृत्रिम और अधूरी। रखे योजना गुप्त भूल कर नाम ना कभी लिया है, फिर कैसे जानूं नृप ने मुझ पर विश्वास किया है। उत्तर दे क्यों मान हो रहे मेरी इन बातों पर, गृहपति के गोपन के कारण ही बिगड़ा करते घर। संशय को अवकाश आपने अपने आप दिया है, उत्तरदायी स्वयं आपने छिप कर कार्य किया है। मेरी बातें भले तीक्ष्ण हैं
किंतु सत्य है सारी। यदि अनुचित हो तो बतलाए, कारण दे सुविचारी। मूर्छा की जवन का डाल कर उत्तर नहीं छिपाए, कौन पक्ष दोषी बातें सारी सुस्पष्ट बताए। संज्ञा शून्य हो चले भूपति, भू पर गिरे घड़ा।